हेलो फ्रेंड। आज हम बात करते हैं इंटेस्टाइनल बाउल्स की, मतलब आंतों की जो ध्वनि होती है गुड़गुड़ाहट की, उसकी। अगर हम 5 मिनट में एक बार भी आपको गुड़गुड़ाहट की आवाज़ सुनाई नहीं देती, इसका मतलब है कि या तो आंतों में सूजन है या तो कहीं आंतों में रुकावट हो गई है, जो कि डॉक्टर लोग देख के जानते हैं। वहीं पे अगर देखा जाए तो अगर 3 से 5 मिनट में एक या दो बार गुड़गुड़ाहट समझ में आती है, मतलब हाथों का मूवमेंट होगा तो गुड़गुड़ाहट तेज होगी, नहीं होगा तो स्लो होगी। वैसे ही अगर एक दो बार आती 3 से 5 मिनट में, तो उसका मतलब है कि पेशेंट को कब्जियत है या तो कॉन्स्टिपेशन है। वहीं पे अगर देखा जाए तो स्टेशन पे हम लोग देखते हैं कि कई पेशेंटों का गुड़ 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 करता रहता है पेट। तो उन लोग में 25 से 30 बार अगर 1 मिनट में गुड़गुड़ाहट सुनाई देती है तो पेशेंट नॉर्मल है, पेट में ऐसे कोई समस्या बहुत के दिख नहीं रही है। और वहीं पे अगर देखा जाए तो 30 बाउल पर मिनट से ज़्यादा, मतलब 30 बार गुड़गुड़ाहट से ज़्यादा 1 मिनट में हो रही है, मतलब पेशेंट डायरिया के शिकार हो गया है। कई बार देखते होंगे गुड़गुड़ाने लगता है पेट बहुत तेज़ी तेज़ी से, उसको उल्टी और लैट्रिन स्टार्ट हो जाती है। ओके, थैंक यू। प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल।